Okay, good morning everyone, and mind my word that kindly enter your name in chat box. I need not remember you every time. You must enter your name in chat box, otherwise your attendance may not be marked. I may not be responsible for your attendance. Whenever someone will ask me for attendance, I take the chat content and generate attendance. That's it. In 40-minute lecture, I don't have much time to take your attendance individually. So it's your responsibility that whenever you enter in the room, just enter your name in chat box. Just make sure. Otherwise, you are responsible for your attendance. I think it's clear to you. Anyway, so let me share. Handling content. Okay, so actually we were looking into the file handling, and I have started by telling you that how to read a file, and we have seen that there is a read file function and content available in this text file. This is the content that are available. Wait a moment. Okay, so these are the content available in this file. So what I want to do is I want to read these texts. So we will simply write read file and the name of the file. That way we can easily read the content. You can run this example and can see by running this script, your output will be all the content of the file followed by the number of characters in the content. Okay, and thereafter we have open. There are more functions that fopen is also used to open the file. So you can use fopen by mentioning the file name, and the advantage here is something more than your read file function. So to work with fopen, actually remember this fopen kind of concept would be similar in C programming also. So therefore you need to focus more in this lecture. So fopen is a function. What it requires, it needs two kind of argument. One is the name of file, another is mode of opening the file. How we want to open the file. We want to read file, we want to write something, or we want to do read and write both. Whatever we want to do, so that we have to mention. And this is just for a security purpose, not actual cyber security, but just sometime we just want that user should read something. They should not write anything on that content. So that way, let us consider the case of Wikipedia. In Wikipedia, if you are not in, if you not logged in, then you can read only the content of Wikipedia file. The moment you are logged in Wikipedia website, then you can alter the content of any such article. Okay, so there you are actually using the write access. So what are those access is given here. See, R, if R is written here, see here R, W, A, X, R plus, W plus, A plus, and X plus. These are the possibilities that could appear here. So what are the differences? Actually, when R is there, meaning you can only read file. And if W is there, meaning you can write only. Okay? Meaning you will open a file for writing. So what will happen when we use W is
actually we will erase the content of file, meaning whenever you open a file in W mode, you erase the earlier content if file exists. If file doesn't exist, you create a new file. Okay, and the file writing is will start from the very first line. Samajh mein aa gayi? Okay, and A is open file for write only, meaning this is an alternate way of A, but the way we want that the existing data in file is preserved. अगर W में यूज करते हैं तो पुराना जो भी डाटा होता है वो सब इरेज हो जाता है, फिर से अभी जो लिखना है वो लिखते हैं, लेकिन A मोड में रखने से हमारा पुराना डाटा भी प्रिजर्व होता है और फिर हम उसमें आगे एड ऑन कर सकते हैं. सो इट इज बेस्ड ऑन योर रिक्वायरमेंट. ओके, देन X इज नथिंग टू क्रिएट अ फाइल फॉर राइट ओनली, मीनिंग ये क्या करेगा ना, ये लिखेगा नहीं, ये बस क्रिएट करेगा. So return false and error if already exists. अगर वो फाइल पहले से एग्जिस्ट कर रहा होगा तो ये false return करेगा. So meaning this is if there is R, meaning you open a file and read. You open a file, erase everything and write. You open a file and append new text. You just create a new file for writing. And the R plus and W plus modes are actually R plus is used for read and write. Okay, the file pointer starts at beginning. Okay, in write plus, see, I will tell you the difference. Actually in R we can only read, but in R plus we can read and write. Okay, and in W plus we have to erase the content of file, create new file if doesn't exist, and pointer starts at the beginning of file. Dekho, ab bologe ki sir W aur W plus mein kya difference hai? So W was only to write, but W plus is to read and write both. Okay, then what is the difference between R plus and W plus? In R plus we just read and write. W plus we also read and write, but in W plus we erase the earlier content, and in R plus the pointer starts, no matter whatever content is there, the pointer will start from the very first character space. And in A plus we actually preserve the existing data. Abhi iska matlab kya hoga, dekho dhyan se. Agar main mere paas ek text file hai, let me copy some text and अगर इसमें ये मैंने टेक्स्ट रखा हुआ है, ठीक है, आई जस्ट रैप द टेक्स्ट फॉर बेटर. ओके, टेक्स्ट इज ऑलरेडी रैप, ठीक, ये हमारा टेक्स्ट है इस फाइल में. आई एम शेयरिंग द कंप्लीट स्क्रीन, लेट मी शेयर. तो देखो, सो दिस इज माय कंप्लीट स्क्रीन, दिस इज माय नोटपैड, आई हैव रिटन समथिंग. अच्छा, अब आते हैं मोड के बारे में. So if mode is R, then this file untitled.txt, we can only read these texts. And if we open this in W mode, then what it will do, it will just erase everything and then will write something. Okay, in A mode it will not erase anything, but it will start writing from here. Clear? In X mode, it will just create this file. No content would be there. It will just create this file. Okay. In R plus mode, actually we will open this file for reading, but we can, if we wish to write, then the writing will start from here at the very first place. Clear? See. The file pointer start at beginning of the file. तो file pointer कहाँ रहता है? Beginning पे रहता है, यहाँ पे file pointer. तो अभी कुछ भी होगा तो यहाँ पे लिखेगा. In W plus mode, we can actually read and write, but the moment we will have a W plus mode, the file will open and earlier content will be erased. In A plus mode, we can even read and write, but
the writing would start from here. Okay, but in A we can only write, in W we can only write, but here A plus we can read write, W plus we can read write. So you can understand that R is for read, W is for write, A is for write, W is for erase and write, A is for it will not erase earlier, but write from the end of the that earlier file. R pluses are for both read and write, but R plus will start the cursor from the very first byte or very first character, or and W plus will again do the same, but it can here read also. A plus will do the same, the properties of A, but it can also read this time. And X plus will again do the same, but it will it can read also. Earlier it can write only. So these are the differences. We may not need much of these many times, but whenever we will require, I will tell you the detail. One more reading content is afret. You can use afret. Yes. Bolo. अगर कोई अगर कोई पर्सन उसमें लिख रहा है अलग से तो वो रीड भी तो कर रहा है साथ में, तो मतलब क्या वो अलग अलग उसके फंक्शंस का? नहीं समझा मैं. अगर डब्ल्यू यूज कर रहे हैं सिर्फ राइटिंग के लिए और डब्ल्यू प्लस यूज कर रहे हैं रीड राइट दोनों के लिए, तो अगर डब्ल्यू में अपन अगर डब्ल्यू में अपन लिख ही रहे हैं तो साथ में अपन पढ़ते भी जा रहे हैं उसको, तो वो फंक्शन तो वैसे हो गया. एक्चुअली देखो इसका भी आप यूजेस नहीं समझ रहे हो. यूजेस हम जब आगे फाइल हैंडलिंग में और बढ़ेंगे तब समझ में आएगा कि रीड राइट हम लोग कब कैसे करते हैं. एक्चुअली हमारे पास एग्जिस्टिंग फाइल्स होती है और सपोज टेक्स्ट फाइल होती है, जो आपका सॉफ्टवेयर होता है वो चीजों को रीड करता है, जो आपका वेब होता है. मैं इसके जब एप्लीकेशंस बताऊंगा, अभी ये ऐसा नहीं है कि यूजर रीड करेगा या राइट करेगा, ऐसा वाला पार्ट अभी नहीं है. अभी एक ऑटोमेटेड प्रोसेस जो है उसको अगर कोई फाइल का कंटेंट रीड करने का मतलब पढ़ना नहीं है, रीड करने का मतलब वहां से फेच करने से रिलेटेड है अभी. ठीक है, अब मैं जब एप्लीकेशन पे जाऊंगा तो आपको बताऊंगा कि इसका जब रियल एप्लीकेशन क्या होगा, कैसे टेक्स्ट फाइल को रीड करेंगे. सपोज अलग अलग टेक्स्ट फाइल में मैंने अलग अलग कंटेंट्स को रखा है, तो वहां से मैं कैसे रीड कर सकता हूँ या उस फाइल में मैं कैसे राइट कर सकता हूँ, मैं दिखाऊंगा एक दो एप्लीकेशन आपको. ठीक है, तब आपको समझ में आएगा. मैं बोल रहा था कि सपोज मेरा ये टेक्स्ट फाइल है, इसमें मुझे कुछ ऐड करना है, ये मेरे सी ड्राइव में रखा हूँ, मुझे कुछ ऐड करना है, तो मैं इसे राइट मोड में ओपन करूंगा तो नहीं लिख पाऊंगा. ठीक है, अगर मैं इसे रीड मोड में ओपन करता हूँ तो मैं मेरा पुराना कंटेंट पूरा इरेज हो जाएगा. सो इफ आई ओपन इट इन A mode, then we can actually write at the end. But it is again depending on the requirement. If you want to write at the end, if you want to write at the beginning, if you want to erase earlier content and write. So understand the concept that these are functionality available to us. We will see a real life example later. If you open a file, you close a file. Okay, otherwise it will unnecessarily consume your space. So what if there is a f open or f read, so just use f open. If there is a f open function, it will take the text file, it will have a mode, it will read, open this file in read mode, and my file will have the will point to that memory location where the content of this file is there. Okay, later point of time we want to close this file, so that we will say f close this file, meaning this variable is pointing to this text file. Okay, so if someone will open a file, it will must close a file, otherwise it will unnecessarily consume our space. We will see many example regarding this. One more thing is fgetters function used to read single line. If you want to read single line, see, we have many lines like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. We have 8 lines here. Now, if you want to read only a single line, then we can use, first we open the file in open this file in read mode. This may or may not be required. You can use and you cannot. And we can read. If we say f get us my file, meaning we are reading first
line. And let us see if I write it again, what will happen. It is not available to read. You just try writing twice and see what will be the result. Okay. So getters ho gaya. Okay. And there is a function end of, eof file. Meaning eof kya karega? Ye batayega ki hamara file kaha end ho raha hai. Eof is used to put condition on while loop many times. Meaning read the file until unless file ends. अभी देखो यहाँ क्या हो रहा है. इस my file किसको point कर रहा है? इस text file को point कर रहा है. ठीक है. अभी क्या मुझे करना है कि जब तक ये फाइल का सारा कंटेंट एग्जॉस्ट ना हो जाए तब तक ये फाइल का लाइन बाय लाइन रीड करो. तो लाइन बाय लाइन रीड करने के लिए वी हैव fgetters फंक्शन. सो वी विल से fgetters my file. नाउ व्हेन वी विल एंड एवरी टाइम वी विल पुट वी विल से fgetters. सो इट विल इट शुड एंड व्हेन द फाइल शुड हैव नो मोर कैरेक्टर्स. तो fof इज ए फाइल EOF, end of, okay, file end of. So if here while file end of is not true, read this. The moment file end of is true, meaning this whole condition become false, you should not read anything more. So see, it will read every line one by one. Any query? Any query? Okay, no worry. You can read single character by get c. Okay, देखो ये get s का मतलब get string. File get string. Meaning file में से string निकालना है. And then file get character. Okay, it will work in same fashion. It will bring you the character individually until unless file will not end. Character by character read karega. Theek hai. Now file create and write. So that we have seen already. Write function mein kya karte hai? Write function mein kya karte hai? Dekho. Abhi humne isko write mode mein use kiya. Theek hai. Hamare paas text kya hai? Zondo. Theek hai. This file में इसमें हमारा ये variable है जिसमें हमने एक text रखा हुआ. Now I want that कि मैं इस file में इस text को लिख दूँ. So what I will do? I will say f write in this file write this. Clear? So f write क्या करता है? दो parameter लेता है. एक किस file में रखना है और क्या लिखना है. Clear? ऐसा लिखने से इस file में क्या चला जाएगा? Zondo चला जाएगा. Fit again if I say text is Zendo, then and we write f write this. So क्या होगा? ये कौन बताएगा मुझे? Finally जब ये कोड एंड होगा तो my file में क्या होगा? Who can tell me? Zendo. Zendo. Okay. दोनों ही होगा. वैसा क्यों होगा? Who will tell you? It's because कि हम फाइल को ओपन जब कर रहे हैं ना, ओपन और क्लोज करने के बीच में कितने बार भी राइट करें, इट विल नॉट इफेक्ट. अगर फिर से इसको ओपन कर दे तो पुराने कंटेंट को ये उड़ा दिया होता है ना. क्योंकि ओपन हम एक जब्त कर रहे हैं और क्लोज होने के बीच में हम कितनी बार भी राइट कर सकते हैं. लेकिन अगर ओपन किया फिर क्लोज किया फिर ओपन करते हैं तो ये इस टेक्स्ट को हटा देता एंड इट दिस टेक्स्ट विल कम. देयर इज हैमर. आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? Now see some similar example. We have a file. We are opening file in write mode, and we have a text Mickey Mouse. We will write this text in file. We have Minnie Mouse. We write this text in file, and we will print this file. It will print both the things. This is nothing but
ये ऐसा क्यों हुआ? देखो मैंने कौन सी फाइल पढ़ी, newfile.txt, यहाँ भी कौन सा था newfile.txt। ये कोड पूरा लिखने के बाद जब ये कोड मैंने रखा तो पहले से newfile.txt में क्या था, ये दोनों टेक्स्ट था, लेकिन सिंस मैंने इसको फिर से ओपन किया क्योंकि मैं पहले इसको क्लोज कर चुका था, तो इस टाइम ये क्या करेगा, पुराने कंटेंट को इरेज कर देगा और फिर से ये दो नए कंटेंट को इसमें लिख देगा। गेटिंग माई पॉइंट? Yes, है ना? ओके, नाउ सी फाइल अपलोड। बहुत सिंपल है फाइल अपलोड करना, एक कोई भी इमेज फाइल अपलोड करके आज हम लोग देखेंगे। सबसे पहले तो हमें क्या करना है, php.ini फाइल को लोकेट करना है और उसमें देखना है कि फाइल अपलोड का ऑप्शन ऑन है कि नहीं। अभी फाइल कहाँ मिल रही है, तो मैं जाऊंगा प्रोग्रामिंग में, अपने सी ड्राइव में मैं जाऊंगा जैम्प पे, जैम्प के अंदर मैं जाऊंगा php, पीएचपी के अंदर मुझे मिलेगी php.ini, सो पी सर्चिंग पी के अंदर मुझे मिलना चाहिए php.ini। ओके, सो php.ini को मैंने यहाँ पे खोला हुआ है। नाउ सी php.ini में अगर आप सर्च करोगे कंट्रोल एफ से एंड विल सर्च फाइल अपलोड फाइंड, तो यहाँ पे दिख रहा है, ये तो पहले का दिखाना है मुझे, फाइल अपलोड इज ऑन, ठीक है ना, फाइल अपलोड इज ऑन, फाइल अपलोड में ये ऑन होना चाहिए पहले, ठीक है। The moment we are sure that it is on, now we will write a form. ये form में क्या करेंगे? Form में हमारा पहले तो action दे देंगे कि ये form जब submit हो तो इस page पे जाए, इस page पे जाए, method post use होगा। हाँ, एक encryption type हमें डालना पड़ता है। ये fix होगा multi-part, ये यही attributes के अंदर जाएगा, it will not change. इनपुट हमारा क्या होगा, इनपुट टाइप विल बी फाइल, एक इसका कोई भी नेम दे दो, इसने फाइल टू अपलोड दे दिया है, आईडी भी वही दे दिया है। आईडी का यूज, नेम का यूज हम लोग जानते हैं, एक सबमिट बटन दे दिया है, उसकी भी वैल्यू दे दी हुई है और इसका एक नेम दे दिया है, ठीक है। तो ये फॉर्म हमने क्रिएट कर लिया। इस फॉर्म में दो चीजें ध्यान देने वाली है, एक की मेथड जो होगा वो पोस्ट होगा, एंड फॉर्म ऑल्सो नीड फॉलोइंग इनपुट टाइप दिस। ये क्यों होता है, and it is a specific which content type we use submitting to the form, इसके बारे में हम लोग एक डिटेल से देखेंगे कब कौन सा यूज कर सकते हैं। जस्ट राइट नाउ कि हम अपलोड सीखना है, रिमेम्बर कि यहाँ हम ये यूज करते हैं इन जनरल, ठीक है। ओके, अभी क्या करेंगे हम लोग, अपलोड का स्क्रिप्ट लिखेंगे। अपलोड का स्क्रिप्ट क्या लिखेंगे, ये जो अपलोड अब ये सबमिट होने के बाद क्या होगा, क्या होगा तो क्या होना चाहिए, ये जो इनपुट फील्ड है, इस इनपुट फील्ड से डेटा को उठाए और किसी फोल्डर में रख दिया। अब इस फील्ड से जब डेटा को उठाएगा तो उसे तो पता नहीं है ना कि उस टाइम उसका पाथ क्या होगा, आपको एक्चुअली नहीं पता, क्योंकि आप जब कभी भी लिखोगे तो पाथ आपको, जैसे सपोज मैं क्या बोल रहा हूँ, लेट मी शो यू, ये मेरा स्क्रिप्ट है, मैं जब ब्राउज कर रहा हूँ आई डोंट नो कि क्या पाथ होगा, मैं कहीं से भी इमेज ले सकता हूँ, है ना। तो पाथ इज अ डायनेमिक कॉन्सेप्ट है ना, अभी ये पाथ है, कभी कोई केस में और कोई पाथ होगा, सपोज दिस इज अ पाथ, सो दिस इज द पाथ एक्चुअली, तो यहाँ अगर ये पाथ है तो ये देखो ये पाथ, तो पाथ कैन वेरी टाइम टू टाइम, तो हमें कुछ एक डायनेमिक कॉन्सेप्ट रखना होगा कि पाथ को कैसे रीड करें। तो देखो ध्यान से क्या करता है, ये पहले तो एक डायरेक्टरी ले लेता है कि जहाँ पे हमें जो भी अपलोड करेंगे वो कहाँ रखेंगे, तो मैंने भी एक फोल्डर बना लिया है, उसका नाम रख दिया है अपलोड्स, ठीक। इसके अंदर गया मैं, ज़ैम्प में गया और मैं htdocs में गया, वेबसाइट 2 में गया और मैंने एक अपलोड्स नाम का फोल्डर बना दिया है, इसमें से मैं इस इमेज को भी डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। नाउ टारगेट फाइल, अभी जो भी फाइल मैं अपलोड करूंगा, दैट फाइल जो भी फाइल वहां आएगा उसका जो भी नेम होगा ना, उसका उसका जो पाथ होगा वो पाथ इसमें स्टोर हो जाएगा इससे। अब देखो यहाँ फाइल अपलोड रखा हुआ है, फाइल टू अपलोड, ये फाइल टू अपलोड क्या है, ये फाइल टू अपलोड इस इनपुट फील्ड का नेम है, यानी इस इनपुट फील्ड में जो भी फाइल आएगी उस फाइल का क्या करेगा, ये नेम, यानी उसका नेम जो होगा उस फाइल की नेम से उसके पूरे पाथ को एक्सट्रैक्ट करेगा
और उस पाथ को यहाँ पे लाके टारगेट फाइल को रखेंगे। अच्छा, अपलोड ओके वन होता है जनरली, मतलब अपलोड करना है, क्योंकि बहुत सारे केसेस होंगे जब अपलोड नहीं करना है, क्योंकि हो सकता है किसी ने इमेज नहीं दिया, सपोज अपलोड गेट मेथड में इमेज अपलोड होता है, क्यों नहीं होगा? देखो जैसे मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पे अभी यहाँ पे इमेज नेम है ना, दिस इज रिक्वायर्ड। कभी ऐसा भी हो सकता है, सपोज मैं इस फाइल को रिफ्रेश करता हूँ, स्पेस को, ठीक है, नो फाइल सिलेक्टेड, अभी अगर मैं अपलोड करूंगा तो इसको एरर देना चाहिए था, है ना, वही दिया इसने एरर। सो कैसे ये होगा ये, क्योंकि मैंने कुछ इमेज दिया नहीं, तो चेक करना पड़ेगा कि अपलोड करना है या नहीं करना है। इसके लिए एक फ्लैग वेरिएबल है। हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले जो भी हमें टारगेट फाइल है, टारगेट फाइल का जो भी एक्सटेंशन है .jpg जो भी कुछ, उसको उसका जो पाथ इन्फो है, वहां से हमने क्या किया, सबको लोअर केस में कन्वर्ट कर दिया। कैपिटल में जेपीजी था, लोअर में था, जो भी था, सबको मैंने लोअर केस में कन्वर्ट कर दिया। और उस इमेज फाइल टाइप यानी किस टाइप का इमेज है वो मैंने यहाँ पे सेव कर लिया, ठीक है। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, चेक कर रहा हूँ कि सबमिट बटन प्रेस हुआ कि नहीं। द मोमेंट सबमिट बटन प्रेस हुआ, मीनिंग इट्स सेट, सबमिट बटन सेट हो गया, यहाँ पे ट्रू हो गया, चेक करो, क्या चेक करो, इमेज का गेट इमेज साइज, ठीक है। मतलब इमेज में किसी भी इमेज, अगर गेट इमेज साइज ट्रू कब होगा, जब तुमने जब इमेज डाली है उसका कुछ भी साइज होगा, 0 byte, 1 byte, 2 byte, 3 byte, 1 KB, 2 KB कुछ साइज होगा, नहीं तो ये जीरो हो जाएगा। चेक अगर ट्रू है तो फाइल है, ओके, अदरवाइज तो अपलोड होगा, अदरवाइज फाइल इज नॉट एन इमेज, अपलोड नहीं होगा, ठीक है। अभी इसमें और एक्सटेंड हम लोग करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, चेक करते हैं कि पहले तो चेक करते हैं कि इमेज पहले से एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो कैसे चेक करेंगे, अगर टारगेट फाइल, टारगेट फाइल क्या है, जो फाइल हमने अपलोड की है वो कहाँ पर स्टोर है, टारगेट फाइल में स्टोर है। तो टारगेट फाइल, अगर ए फाइल एग्जिस्ट, अगर टारगेट फाइल में कुछ है, मतलब जो फाइल हम अभी अपलोड कर रहे हैं वो फाइल अगर ऑलरेडी उस फोल्डर में एग्जिस्ट है, तो हम लोग बोलेंगे सॉरी फाइल ऑलरेडी एग्जिस्टेड, ठीक है। लिमिट फाइल साइज, मतलब जो फाइल हम अपलोड कर रहे हैं उसका बाइट अगर 500 KB से ज्यादा है तो हम लोग बोलेंगे नो योर इमेज हैज ए लार्ज साइज। लिमिट फाइल टाइप, मतलब किस किस टाइप का, तो जो भी इमेज का फाइल टाइप है, देखो यहाँ पे हम लोग फाइल टाइप निकालते थे ना, फाइल टाइप निकालते थे, जो भी टारगेट फाइल में होता था फाइल का नेम, उसका पाथ इन्फो निकालते थे, पाथ इन्फो से हम लोग उसको लोअर केस में कन्वर्ट करके उसका हम एक्सटेंशन पता करते थे, ठीक है। तो एक्सटेंशन .jpg या समथिंग, तो हम सेट कर रहे हैं कि इमेज का फाइल टाइप जो हो, अगर जेपीजी नहीं है या PNG नहीं है, नॉट PNG एंड नॉट JPG एंड नॉट GF, अगर इसमें से कोई नहीं है तो सॉरी इट्स एन एरर, यू शुड अपलोड ओनली दीज फाइल्स, क्लियर। तो कंप्लीट कोड को अगर हम लोग यहाँ देखते हैं तो यू कैन सी, बेटर टू सी इट हियर, कि हमारे हमने किस फोल्डर में अपलोड करना है वो रखा, हमारा टारगेट फाइल जब यूजर ने अपलोड किया, जब उसने अपलोड किया ब्राउज बटन प्रेस करके, तो उस फाइल को मैंने टारगेट फाइल में रख लिया। इनिशियली मैं अपलोड को 1 सेट करके रखता हूँ, ये हमको इंडिकेट करेगा कि अपलोड करना है या नहीं करना है। जो भी फाइल टारगेट फाइल है, टारगेट फाइल का एक्सटेंशन को मैं .jpg या क्या है उस फाइल का टाइप, उसको मैंने इस वेरिएबल में रख लिया। नाउ वी आर चेकिंग कि सबमिट किस पे प्रेस हुआ कि नहीं, अगर प्रेस हुआ यानी ये सेट क्या हो जाएगा, इट सेट इज 1 यानी ट्रू। ट्रू होते ही हम क्या करेंगे, गेट इमेज साइज, इमेज का साइज देखेंगे कि भाई कुछ अपलोड हुआ है भी नहीं हुआ है, देन वी विल चेक, अगर हुआ होगा तो ये नॉन जीरो रिटर्न करेगा, कोई साइज रिटर्न करेगा, और चेक अगर फॉल्स नहीं है यानी फाइल विल बी अपलोडेड इज ओके, एल्स हम एरर देंगे कि नहीं कुछ आपने इमेज ही नहीं डाला है। इस फंक्शनलिटी को आप चेक कर सकते हो यहाँ पे, अगर मैंने कुछ नहीं डाला है और अभी अपलोड प्रेस करेंगे तो बोलेगा सॉरी योर फाइल वाज नॉट अपलोडेड, ठीक है, और फाइल डज नॉट एग्जिस्ट। देखो ये वाला एरर दे रहा है, ऑलरेडी ए फाइल इज नॉट एन इमेज और मेनी एरर्स, हाँ फाइल नेम कैन नॉट बी एम्प्टी एंड योर डॉट, ठीक है।
बहुत सारे एरर चेक करेगा। अभी एक और एरर क्या है कि अगर फाइल सेम फाइल एग्जिस्ट करेगा तो ये एरर देगा। ठीक है, अभी मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले इसमें एक इमेज लेता हूँ। ठीक है, सो वी आर ब्राउजिंग एंड वी आर टेकिंग दिस इमेज। मैं दिखा दूं कि ये जो फोल्डर है अभी ये एम्प्टी है, अपलोड वाली फोल्डर, अभी इसमें कुछ भी नहीं है। अभी मैं जब इस स्क्रिप्ट को रन करूंगा एंड इफ यू विल अपलोड, तो क्या होगा, फाइल इन एन इमेज दिस, सो द फाइल कैप्चर पीएनजी हैज बीन अपलोडेड। ये कहां से आया, द फाइल इज एन इमेज एंड जो भी फाइल का नेम है इज अपलोडेड, ये अभी दिखाएगा। अच्छा, फाइल साइज चेक करेगा कि अगर इससे बड़ा तो फाइल नहीं है, आप इसको अपलोड करके देखना। फाइल का टाइप चेक करेगा। अब क्या करेगा, चेक इफ अपलोड इज सेट और नॉट। अगर अपलोड जीरो है तो फाइल आपका अपलोड नहीं होगा, अगर नहीं है तो क्या करेगा, मूव अपलोड फाइल फंक्शन यूज करेगा और जो अपलोड वेरिएबल है यहाँ पे, ठीक है, इस फाइल को इस यहाँ पे अपलोड कर देगा और एक मैसेज के साथ साथ उसको डिस्प्ले कर देगा। ठीक है, द फाइल सो एंड सो हैज बीन अपलोडेड, जो यहाँ पे हमारा दिखा रहा था, द फाइल सो एंड सो डॉट पी एन जी हैज बीन अपलोडेड, है ना, दिस डॉट डॉट नेम हैज बीन अपलोडेड। तो ये एक रफ इस है, इसमें मुझे क्या क्या करना पड़ा, मुझे दो फाइल बनानी पड़ी। एक फाइल में फॉर्म था और ये फॉर्म में को सबमिट कहाँ पे कर रहे थे हम लोग, अपलोड डॉट पीएचपी, तो मुझे एक दूसरा अपलोड डॉट पीएचपी बनाना पड़ा। और अपलोड डॉट पीएचपी में ये वाला जो अपलोडिंग का कॉन्सेप्ट है, ये फाइल मुझे रखनी पड़ी, ये कंटेंट लिखना पड़ा। और साथ साथ ही किस फोल्डर में मुझे अपलोड करना है, ये वाला, ये फोल्डर मुझे कहाँ क्रिएट करना पड़ा, जहां पे अपलोड डॉट पीएचपी है, इसी सेम डायरेक्टरी में मुझे एक फोल्डर बनाना पड़ा अपलोड्स। ठीक है, और वहां मैंने इसे अपलोड कर दिया। क्लियर, somehow it is clear, now it's up to you, practice once, ठीक है, and then we will discuss again. ये अब आप पे, एक बार आप इसको प्रैक्टिस करो, फिर अगेन हम इसको डिस्कस करेंगे। तो सर ये अपलोड हो गई फाइल, इसके बाद इसको कहीं कॉल करना होता है क्या बाद में? क्या जैसे ये तो पूरा बन गया, फॉर्म भी बन गया, अब फाइल भी अपन ने पूरी अपलोड कर दी, बाद में वो बैकएंड पे चले गया वो अपने एग्जाम वाले फोल्डर में, तो फाइनली इसका आखिरी में यूज क्या है, मतलब बाद में इसको कहीं कॉल करना है क्या? कॉल करना है ना, कॉल क्या करेंगे, जब जिस पेज में आपका फॉर्म है, देखो फॉर्म मेरा किस पेज में है, फॉर्म मेरा इस पेज में है, पीएचपी फाइल अपलोड डॉट पीएचपी। ये फॉर्म जब भी खुलेगा, इस फॉर्म को मैं खोलता हूँ, यहाँ पे देखो वेबसाइट, मैं यहाँ पे इस पेज को खोलता हूँ, ये जो पीएचपी फाइल अपलोड डॉट है जिसमें मेरा फॉर्म लिखा हुआ है, जिस फाइल में, इसको जब भी मैं ओपन करूंगा तो मेरा ऐसा पेज आएगा। ये बात समझ में आई? अब इस पे मैं क्या करूंगा, ब्राउज करूंगा, इमेज को सिलेक्ट करूंगा और अपलोड पे प्रेस करूंगा, तो ये कौन सी पेज पे चला जाएगा, अपलोड डॉट पीएचपी पे। क्यों? क्योंकि ये बताया है कि जब सबमिट करोगे तो एक्शन क्या होगा, ये फाइल पे होगा, तो वो ये फाइल एक्शन लेगा, तो ये फाइल अभी एक्टिव हो जाएगा और ये फाइल उसके भी आप में एक्शन लेगा और क्या करेगा, तुम्हारी जो भी इमेज है यहाँ पे, इस इमेज को इस फोल्डर में अपलोड कर देगा। अभी मैं अगर इसको अपलोड करूंगा तो देखो ये बताएगा कि फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट, क्यों, बिकॉज ऑफ दिस फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट, सॉरी योर फाइल वाज नॉट अपलोडेड। क्यों क्यों, तो क्या इसने ये वाला फंक्शन लिखा, ये क्या हुआ कि टारगेट फाइल जो भी हमने लिया वो फाइल ऑलरेडी हमारे फोल्डर में एग्जिस्ट कर रहा था पहले से, इस अपलोड में पहले से ही एग्जिस्ट कर रहा था, इसलिए इसने इसको अब दोबारा से अपलोड नहीं किया। तो ये वाला रिस्ट्रिक्शन यहाँ पे चेक करते समय बोला कि नो, फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट, और जब ये एग्जिस्ट हुआ तो अपलोड होके क्या है, जीरो है, और अगर अपलोड होके जीरो है तो दूसरा एरर देगा, सॉरी योर फाइल वॉज नॉट अपलोडेड। गेटिंग माई पॉइंट? आई थिंक इट्स क्लियर टू सम एक्सटेंट। वंस
राय, एक बार आप लोग अपने इमेज को अपलोड करने का